क्या होगा जब थार का मुकाबला इंडिया के सबसे दमदार ट्रैक्टर जॉन डियर से किया जाए? क्या हमारी थार इस दमदार ट्रैक्टर के सामने टिक पाएगी? चलिए देखते हैं। मुकाबला देखने से पहले जो भी भाई मेरी तरह अपनी खुद की एक कार खरीदना चाहते हैं, इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में अपनी ड्रीम कार का नाम बताएं। दोनों में मुकाबला शुरू हो गया है। दोस्तों, पहले राउंड में तो ट्रैक्टर ने इतना दम लगा दिया कि हमारी थार की तो बेइज्जती हो गई। फिर दूसरे राउंड में थार और ट्रैक्टर दोनों बराबर दम लगाते हैं, लेकिन आखिर में तो जॉन डियर की दमदार इंजन के सामने हमारी थार हार गई। अब थार का मुकाबला किसके साथ करना चाहिए? कमेंट